हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ जो हमारी एक्टिवा 3G होगी, 4G होगी, 5G होगी, उनमें बहुत सारी एक्टिवा में आगे आगे वाले व्हील में बहुत सारी नॉइस आती है, आवाज़ आती है बहुत ज़्यादा ठक ठक की। या एक साइड को हमारा व्हील जाने लग जाता है, हैंडल एक साइड को जाने लग जाता है। तो उसमें हमारी जो एक्टिवा में वो क्या दिक्कत आती है वो मैं आज आपको बताऊँगा। और उस पार्ट जो भी पार्ट इसका ख़राब होगा वो हम रिप्लेस भी करेंगे, और कैसे होता है वो भी बताएंगे। और जो भी इसका कितना खर्चा आएगा वो भी मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को ज़रूर लास्ट तक देखें। तो चलो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें इसका व्हील खोलना पड़ेगा। व्हील के लिए हमें ये जो साइड में इसके कप से लगे होते हैं, इसमें पेचकस की मदद से आपने इसको खोल लेना है। सेम आपने दूसरी साइड का भी खोल लेना है। तो आप देख सकते हैं हमने इस साइड का भी व्हील का जो यहाँ पे कवर लगा होता है वो भी हमने खोल लिया है। तो आपने सिंपल इसका जो यहाँ पे 19 नंबर का नट लगा होता है, इसको आपने पाने की मदद से इस तरीके से खोल लेना है। तो इस तरीके से आपने इस नट को खोल लेना है। और व्हील को निकालने से पहले, बाहर निकालने से पहले, आपने इसके ब्रेक ब्रेक की जो तारें हैं उनको ढीली जरूर कर लेना है। ब्रेक आपने ढीली कर लेना है, तभी आपने व्हील को बाहर निकालना है। हमने इसमें ब्रेक पहले से ही ढीली कर ली है ताकि हमारा टाइम ना वेस्ट हो। तो इसलिए आपने इसको ढीली करके फिर आपने एक्सल को बाहर निकाल लेना है। और आप देख सकते हैं सिंपल हमारा जो व्हील है इस तरीके से बाहर निकल जाता है। तो आपको मैं दिखा देता हूँ जो हमारा व्हील आगे क्यों आवाज़ करता है इतना। तो आप देख सकते हैं हमारे जो यहाँ के बुश होते हैं, ये देखो आप देख सकते हैं इसमें शॉकर में बुश लगे होते हैं, ये हमारे लूज हो जाते हैं। दोनों साइड के आप देख सकते हैं लूज हो चुके हैं। और ये जो पीछे भी बुश होते हैं वो भी लूज हो जाते हैं। तो इस तरीके से आपने, इसमें अगर प्ले है तो ये भी हमारे चेंज होंगे। तो इस तरीके से आपने भी चेक कर लेना है। अगर ये हमारा लूज है तो आपने ये वाले भी बुश चेंज करा लेने हैं। अगर नहीं लूज है तो फिर सिर्फ आपने आगे वाले, ये वाले दोनों बुश को चेंज करा लेने हैं। ये जो हमारे बुश हैं आपको 50 रुपये या 60 रुपये के आसपास में ये मिल जाते हैं बुश आराम से। और उसके बाद आपने व्हील के दोनों ही बैरिंग को भी चेक कर लेना है, कहीं जो हमारे व्हील के जो बैरिंग है वो तो नहीं ख़राब है। तो आपने इस तरीके से उंगल से आपने चेक कर लेना है। तो हमारा जो है इसमें तो एक बैरिंग ख़राब है, एक बैरिंग, और ये दोनों आगे वाले जो बुश हैं ये ख़राब है। तो आप देख सकते हैं ये वाला हमारा बुश लगता होता है, ये जो शॉकर में बुश लगते हैं, और इसको आपने रिप्लेस करा लेना है और बैरिंग को भी आपने चेक करा लेना है। तो आप देख सकते हैं जो हमारे एक्टिवा में अगर इस तरीके से आवाज़ आती है, एक साइड में हमारा व्हील जा रहा है, तो यही यही प्रॉब्लम होती है, 3 प्रॉब्लम होती हैं। तो इसको आपने रिप्लेस करा लेना है और आपका जो ये व्हील एक साइड में जाता है और आवाज़ करता है, ये आपका सॉल्व हो जाएगा। तो अगर मेरी जानकारी आपको अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर करें, और ऐसी और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।